अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस आज मैं आपको इस दवाई के बारे में बताऊंगी। ये एक स्प्रे है। ये स्प्रे जब किसी को खांसी वगैरह होती है तो खांसी होती है तभी ये लगाया जाता है। तो ये खुलता भी है ऐसे, यहाँ से खुलता है ये देखें, यहाँ से खुलता है, यहाँ से ऐसे, और यहाँ से अगर हम दबाएंगे, यहाँ से दबाएंगे तो ये ऐसे ऐसे यहाँ से निकलेगा और ये मुंह में डालकर 2 सेकंड या 5 सेकंड तक अंदर पकड़ेंगे, फिर हम मुंह खोल देंगे। ये मुंह में डाला जाता है, सही है। और हम इसको ढक्कन देकर अब हम यहाँ से आपको दिखाएंगे। ये देखें, ये भी अंदर से ये है, अंदर से ये सारा कुछ लिखा हुआ है। अगर आपको इसका नाम चाहिए तो हम इधर से इसको खोलेंगे तो इसका नाम यहाँ आ जाएगा। तो इसका नाम है एक्सेलेटाइड HFA। एक्सेलेटाइड HFA जो है वो सल्बूटामोल, बेक्लूमेटासोन और डिप्रोपॉइंट। तो ये इससे बना है इन्हेलर भी सिखाया जाता है। तो ये 200 मीटर डोजेज हैं। ये गाइस एक स्प्रे है जो हम मुंह में डालते हैं। ये तो यहाँ से हम मुंह में डालेंगे तो फिर ये हमें जो हमारी खांसी होती है वो हमें दूर कर देगा। ये उसकी खांसी का है। कुछ लोग दवाइयाँ गोलियाँ खाते नहीं हैं तो स्प्रे इसलिए बनी हुई। तो ये देखें, सल्बूटामोल जो है वो 100 mg से एज सप्टामोल सल्फेट पीएच और बिल्टासोलोन डिप्रोपोइनेट PF 50 mg also contain CFC free propellant HCF 134A। तो ये देखें, ये खांसी का है। तो ये पूरा कुछ इसमें लिखा हुआ है। अगर आपको लिकर स्टोर बिलो 30 डिग्री सेंटीग्रेड, जो वो सूरज से 30 डिग्री सेंटीग्रेड दूर रखें सूरज से। और मेडिकल बच्चों को ना दें क्योंकि वो तोड़ते हैं, खा जाते हैं कभी कभी। तो ये खांसी के लिए एक्सेलेटाइड, तो ये लिखा हुआ है एक्सेलेटाइड HFA इन्हेलर। तो डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक इस्तेमाल करें। तफसीली हिदायत के लिए पे के अंदर मौजूद पर पर्चा खत करें। अक्सर आप दवाइयाँ लेते हैं तो उनमें अंदर एक पर्चा भी होता है। दवाइयों के लिए एक पर्चा होता है, तो वो खेरे पर्चे में वो दवाइयों के बारे में लिखा होता है। अगर आपको इस्तेमाल नहीं करनी आती तो वो भी लिखा होता है। इसमें कहाँ कितना पढ़ना है, ये सारा कुछ इसमें लिखा होता है। तो ये इसमें भी ये लिखा हुआ है कि डॉक्टर के मुताबिक इस्तेमाल करें। यहाँ एक पर्चा इसमें होगा। हमारे पास इसमें है पर्चा, लेकिन हमने सिर्फ रजिस्टर्ड डॉक्टर के नुस्खे के मुताबिक फ़रोख्त करें। ये देखें, ऐसी शक्ल होगी उसकी। दूसरे भी मिलते हैं लेकिन ये कुछ महंगा है, तो इसीलिए ये कुछ अलग उसको खांसी होती है वो जल्दी ख़त्म करता है। और कुछ होते हैं वो सादे होते हैं, ख़राब होते हैं, और वो अगर हम उससे करते हैं ना तो हमें ठीक नहीं करता। तो ये इसमें आगे लिखा है, दवा को 30 डिग्री सेंटीग्रेड से कम दर्ज हरारत पर रखें। कह रहा है 30 डिग्री सेंटीग्रेड, सूरज जो होता है उसकी रोशनी से दूर रखें। दवा को इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। जैसे कुछ लोग होते हैं वो अच्छी तरह हिलाते नहीं हैं, मतलब ऐसे ऐसे हिलाना जो है ना, वो हम पहले इस्तेमाल से पहले हम इसे हिलाकर फिर हमें ये लगानी चाहिए या पीनी चाहिए। कोई भी दवा हो, सिर्फ यही नहीं। तो कैंसर खाली होने की सूरत में भी तोड़ने, सोराख करने और जलाने से घरेज करें। बच्चों की बोझ से दूर रखें। सिर्फ इन्हेलर के तौर पर इस्तेमाल करें। कह रहा है जब ये खाली भी हो जाए ना तो हम इसे फेंक दें। ऐसे नहीं कि हम उसे सोराख करें या उसे जलाएं, तो उससे ख़तरा हो सकता है हमें। और बच्चों की दूर से दूर रखें। सिर्फ इन्हेलर की तौर पर इस्तेमाल करें। सिर्फ इन्हेलर जो है ना उसकी तौर पर इस्तेमाल करें। ऐसे हम पीते नहीं हैं, सिर्फ ये यहाँ से
ये देखें, ये इसका ये यहाँ से खुलता है, तो सिर्फ हमें यहाँ से ही लगाना चाहिए। ओके, तो आज के लिए इतना सही। हम दूसरी वीडियो में आपको बताएंगे। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।